إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه، ونحن أقرب إليه من حبل الوريد، إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد، ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. وجاءت سكرة الموت بالحق، ذلك ما كنت منه تحيد، ونفخ في السور، ذلك يوم الوعيد، وجاءت كل نفس معها سائق وشهيد. لقد كنت في غفلة من هذا فكشفنا عنك غطاءك فبصرك اليوم حديد، وقال قرينه هذا ما لدي عتيد، ألقيا في جهنم كل كفار عنيد، مناع للخير معتد مريب، الذي جعل مع الله إلها آخر فألقياه في العذاب الشديد، قال قرينه ربنا ما طغيته ولكن كان في ضلال بعيد، قال لا تختصموا لدي وقد قدمت إليكم بالوعيد، ما يبدل القول لدي وما أنا بظلام للعبيد. وقال عز وجل: أتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. حضرات، خطبہ مسنونہ کے بعد ابھی میں نے 21 پارے کی ابتدائی آیت آپ کے روبرو تلاوت کی ہے. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے مخاطب ہو کے فرمایا کہ اتلو ما اوحی الیک من الکتاب، جس کتاب کی وحی آپ کے پاس آ رہی ہے اس کتاب کو پڑھتے رہیے، اس کی تلاوت کرتے رہیے. واقم الصلاۃ، اور تلاوت کتاب کے ساتھ ساتھ، اور اے پیغمبر آپ نماز قائم کیجئے. ان الصلاۃ تنہا عن الفحشاء والمنکر، اس لیے کہ نماز بے حیائی کے کاموں سے اور برائی سے روکتی ہے. ولذکر اللہ اکبر، اور اللہ کا ذکر بہت بڑی بات ہے. واللہ یعلم ما تصنعون، جو کچھ تم کرتے ہو اللہ اس کو خوب جانتا ہے. حضرات، اس آیت کی روشنی میں آج میں آپ کے سامنے نماز کے حوالے سے گفتگو کرنے جا رہا ہوں. نماز ایک عظیم عبادت ہے، رأس العبادات ہے. ہماری تخلیق کا مقصد ہے، ہماری پیدائش کا مقصد ہے، ہماری بندگی کا مظہر ہے، اور توحید کا بہت بڑا ثبوت ہے. نماز سے حاصل ہونے والا سب سے بڑا سبق یہی کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ ہم سب کا معبود ہے، وہی ہمارا خالق ہے، وہی ہمارا مالک ہے، وہی ہمارا مدبر ہے. تو یہ پیشانی اسی کے سامنے جھکنی چاہیے، سجدہ اسی کے لیے، قیام اسی کے لیے، رکوع اسی کے لیے، اظہار بندگی اسی کے لیے. یہ نماز کا سب سے عظیم مقصد ہے، یہ نماز کا سب سے عظیم درس ہے، اور یہ نماز سے حاصل ہونے والی سب سے بڑی تعلیم ہے. اس سے بڑی تعلیم کوئی اور نہیں ہو سکتی، جسے شریعت نے ایک لفظ میں توحید سے تعبیر کیا ہے کہ نماز یہ بندگی کا مظہر ہے، نماز یہ توحید کا ثبوت ہے، نماز یہ توحید کا مظہر ہے. تاہم حضرات، نماز اگر
اس سے حاصل ہونے والے اسباق اور دروس کی روشنی میں دیکھا جائے تو یہ کثیر المقاصد عبادت ہے. نماز فرد کی بھی تربیت کرتی ہے اور معاشرے کی بھی تربیت کرتی ہے. نماز کو اس سے حاصل ہونے والے اثرات کی روشنی میں اگر دیکھا جائے تو ایک اعتبار سے یہ انفرادی تربیت کا بھی ایک نظام ہے، معاشرے کی اجتماعی تربیت کا بھی ایک نظام ہے. بہت سارے پہلو ہیں، نماز ہم پڑھتے ہیں، نمازوں کی پابندی ہم کرتے ہیں، تو عبادت کے پہلو کے ساتھ ساتھ نماز میں جو دوسرے پہلو مضمر ہیں ان پہ ہماری نظر جانی ضروری ہے. اور ہر نمازی کو یہ کوشش کرنی چاہیے کہ وہ اپنی زندگی کا جائزہ لے اور دیکھے کہ میں جب نماز پڑھ رہا ہوں، نماز کا پابند ہوں، تو کیا نماز کے یہ سارے اثرات میری عملی زندگی میں پائے جاتے ہیں؟ نماز کی یہ ساری تعلیمات، نماز کے اندر جو اسباق پوشیدہ اور مضمر ہیں، یہ سبق میری زندگی میں کہاں تک پائے جاتے ہیں؟ یہ جائزہ لینا بہت ضروری ہے. حضرات، نماز بنیادی طور پر اگر آپ دیکھیں گے انسانی مزاج اور انسانی طبیعت پر غیر معمولی اثرات مرتب کرتی ہے. انسانی مزاج کے اندر بہت سارے صفات ہوتی ہیں، مثبت صفات بھی ہوتی ہیں، منفی صفات بھی ہوتی ہیں، اچھی صفات بھی ہوتی ہیں، خراب صفات بھی ہوتی ہیں. نماز ایک ایسا نظام تربیت ہے کہ جو انسان کے اندر پائی جانے والی اچھی اور مثبت صفات کی نشو نما میں بڑی معاون اور مددگار ہے، اور انسانی مزاج کے اندر پائی جانے والی جو منفی صفات ہیں، غلط قسم کی عادتیں ہیں، نماز ان عادتوں کو ختم کرتی ہے، ان منفی صفات کو دباتی ہے. سورہ معارج میں اللہ تبارک و تعالیٰ کے اس فرمان پہ غور کیجئے. اللہ نے کہا، ان الانسان خلق ہلوعا اذا مسه الشر جزوعا واذا مسه الخير منوعا الا المصلين. کہ ان الانسان خلق ہلوعا، انسان بے صبرہ پیدا کیا گیا ہے، کم حوصلہ پیدا کیا گیا ہے، بات بات پہ پریشان ہو جانا، مضطرب ہو جانا، بے چین ہو جانا، یہ انسان کی ایک فطری کمزوری ہے جو خلقتاً فطرتاً اس کے اندر اللہ تعالیٰ نے رکھی ہے. اذا مسہ الشر جزوعا، جب انسان پہ مصیبت آتی ہے تو صبر کا دامن اس کے ہاتھ سے چھوٹ جاتا ہے، مصیبت آتی ہے تو بے صبرہ ہو جاتا ہے. واذا مسہ الخیر منوعا، اور جب زندگی میں کوئی نعمت ملتی ہے، مال ملتا ہے، دولت ملتی ہے، ترقی ملتی ہے، تو بخیل بن جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ یہ سارا مال میرا ہے، یہ ساری دولت میری ہے، یہ ساری برکتیں میری ہیں، یہ ساری نعمتیں میری ہیں، اس میں صرف میں اور میرے ہی لوگ شرکت دار شریک ہوں گے، اوروں کو دینے سے وہ ہاتھ روک. کہا کہ مصیبت آتی ہے تو بے صبرہ ہوتا ہے، نعمتیں ملتی ہیں تو لالچی ہوتا ہے، حریص ہوتا ہے، بخیلی کرتا ہے. قرآن نے انسان کی اس فطری کمزوری کو ذکر کرنے کے بعد کہا، ان فطری کمزوریوں سے اگر کوئی طبقہ محفوظ رہ سکتا ہے تو کہا الا المصلین، الا المصلی نمازیوں کے. اور کون سے نمازی؟ الذین هم علی صلاتهم دائمون، جو اپنی نمازوں کی پابندی کرتے ہیں، ہمیشگی کے ساتھ نماز کا اہتمام کرتے ہیں. کوئی نماز پڑھ لیا، کوئی نماز چھوڑ دیا، دل میں آیا تو پابندی کر لی اور پھر فراموش کر دیا، ایسا نہیں. وہ نمازی جن کی زندگی میں نمازوں پر مداومت ہوتی ہے، ہمیشگی کے ساتھ نماز کی عبادت پہ عمل کرتے ہیں، قرآن کہہ رہا ہے وہ مصیبتوں میں بے صبرے نہیں ہوتے اور نعمتیں ملتی ہیں تو حریص، لالچی اور بخیل نہیں ہوتے. اس سے آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ نماز انسان کے اخلاق، اس کے کردار، اس کے کیریکٹر، اس کے مزاج، اس کی طبیعت اور اس کی سوچ پہ کس قدر اثر انداز ہوتی ہے. حضرات، اگر اس نقطہ نظر سے ہم عبادت نماز کا جائزہ لیں گے تو نماز کے اندر بہت سارے اسباق مضمر ہیں. نماز ہمیں بہت کچھ دیتی ہے، نماز ہمیں بہت کچھ سکھاتی ہے. اسی کا ایک جائزہ میں آج کے خطبے میں آپ کے سامنے پیش کرنے جا رہا ہوں. سب سے پہلی بات یہ ہے، نماز ہمیں قبلے کی عظمت اور اہمیت کا درس دیتی ہے. قبلہ اس امت کا شعار ہے، قبلہ اس امت کی وحدت کی علامت ہے، قبلہ اس امت کے اتحاد کی پہچان ہے. نماز ہمیں اس قبلے کی عظمت کا احساس دلاتی ہے.
نماز ہماری تبھی نماز کہلائے گی جب ہم قبلہ رو ہو کے پڑھیں. مسلمان مشرق میں رہتا ہو، مغرب میں رہتا ہو، شمال میں رہتا ہو، جنوب میں رہتا ہو، دنیا کے کسی بھی گوشے، دنیا کے کسی بھی کونے میں رہتا ہو، اس کی نماز تبھی نماز کہلائے گی وہ جب خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نماز پڑھے گا. فرض نمازیں اگر خانہ کعبہ کی طرف رخ کر کے نہ پڑھی جائیں، کسی اور سمت انسان رخ کر لے، کسی اور سمت توجہ کر لے اور پورے خشوع خضوع کے ساتھ نماز پڑھ لے، نماز میں پورا قرآن بھی پڑھ لے، اس کی نماز باطل ہے. اس کی نماز باطل ہے جب تک کہ استقبال قبلہ کی شرط وہ پوری نہ کرے. قبلے کی عظمت کا درس دیتی ہے کہ تمہاری زندگی میں، تمہاری وحدت میں، تمہارے اتحاد میں، تمہاری یگانگت میں تمہارے قبلے کا کتنا بڑا کردار ہے. اسی لیے پیارے نبی نے حدیث میں فرمایا، من صلی صلاتنا واستقبل قبلتنا واكل ذبیحتنا فذلك المسلم الذي له ذمه الله وذمه رسوله. آپ نے فرمایا جو ہماری طرح نماز پڑھے، ہمارے طریقے کے مطابق نماز پڑھے، ہمارے قبلے کو اپنا قبلہ جان کے قبلے کی طرف رخ کر کے نماز پڑھے، واكل ذبیحتنا اور ہمارے ہاتھ سے ذبح کیا ہوا جانور کھائے اور کھانے کو درست سمجھے، تو یہ پہچان ہے اس کے مسلمان ہونے کی، یہ باتیں شعار ہیں اس امت کا فرد ہونے کی. اسی طرح سے حضرات نماز ہم سب کو، آپ سب کو میدان محشر کے وقوف کی یاد دلاتی ہے کہ ایک دن آئے گا جب ہمیں رب العالمین کے سامنے ویسے ہی کھڑے ہونا ہے جس طرح کہ ہم نماز میں صف بستہ کھڑے ہوتے ہیں، صف باندھ کر کھڑے ہوتے ہیں. ہم جس طرح سے نماز میں صف بستہ کھڑے ہوتے ہیں، حشر کے میدان کا قیام بھی اسی طرح صفوں کی شکل میں ہوگا. جب اللہ نے کہا انسان تو انسان، اس کے ملائکہ، اس کے فرشتے، یوم یقوم الروح والملائکہ صفا، یوم یقوم الروح والملائکہ صفا، جس دن جبریل امین بھی اور اللہ کے سارے فرشتے بھی صف باندھے ہوئے کھڑے ہوں گے اللہ کی خلق، اللہ کے سامنے حشر کی عدالت میں انسانوں کو بھی اسی طرح صف بستہ کھڑے ہونا پڑے گا. علامہ ابن قیم رحمۃ اللہ علیہ کی ایک خوبصورت عبارت ہے، وہ فرماتے ہیں، ان للعبد موقفین بین یدی ربه موقفا فی الدنیا وموقفا فی الاخرہ فمن استقام موقفه فی الدنیا استقام موقفه فی الاخرہ. علامہ ابن قیم فرماتے ہیں انسان کو اپنے رب کے سامنے دو جگہ قیام کرنا ہوتا ہے، انسان کو اپنے رب کے سامنے دو مقامات پہ بڑا عظیم قیام کرنا ہوتا ہے، ایک قیام دنیا کا ہے اور ایک قیام آخرت کا ہے. کہا دنیا کا قیام یعنی نماز اور آخرت کا قیام حشر کی عدالت میں اللہ کے سامنے کھڑے ہونا. فرماتے ہیں فمن استقام موقفه فی الدنیا استقام موقفه فی الاخرہ. اگر تم چاہتے ہو کہ حشر کی عدالت کا تمہارا قیام کامیاب ہو تو دنیا کا تمہارا نماز کا قیام درست ہونا چاہیے، دنیا کا تمہارا نماز کا قیام درست ہونا چاہیے. جو دنیا میں نماز کا قیام ٹھیک سے نہ کرے، حق قیام اللہ تعالیٰ کے لیے ادا نہ کرے، حشر کی عدالت میں اس کے لیے کوئی اچھی خبر نہ ہوگی. اس طرح حضرات نماز کا یہ قیام ہمیں اور نماز کا یہ وقوف ہمیں، نماز میں اس طرح کھڑے ہونا ہمیں حشر کے قیام اور حشر کے وقوف کی یاد دلاتا ہے. اسی طرح سے حضرات نماز ہمیں یہ شعور دلاتی ہے کہ تمہاری زندگی میں پاکی صفائی کی بڑی اہمیت ہے. مسلمان کو چاہیے کہ وہ زندگی میں ہر قدم پاکی صفائی کا لحاظ رکھے. مسلمان اور گندگی، مسلمان اور میل کچیل، مسلمان کا گھر اور گندا ہو، مسلمان کا لباس اور گندا ہو، مسلمان کی گلی اور گندی ہو، مسلمان کا محلہ اور گندا ہو، مسلمان اور گندگی، یہ تو دو چیزیں جمع نہیں ہو سکتی. اطہور شطر الایمان، یہ سبق نماز کہاں دیتی ہے؟ اس لیے کہ پیارے نبی نے فرمایا لا يقبل الله صلاة بغیر طہور. نمازی نماز پڑھنے سے پہلے جب تک وضو نہیں کر لیتا، اپنے ہاتھ، اپنے ہاتھ، اپنے قدم، اپنا چہرہ جب تک کلی نہیں کر لیتا، ناک میں پانی چڑھا نہیں دیتا، جب تک وضو کی پاکی حاصل نہیں کرتا، اس کی نماز نماز نہیں کہلائے گی. لا يقبل الله صلاة بغیر طہور. اور یہ طہارت اور پاکی بھی
इंसान का बदन पाक होना है नमाज के सही होने के लिए, इंसान का लिबास पाक होना है नमाज के सही होने के लिए, और जिस जगह वो नमाज पढ़ रहा है वो जगह पाक होनी चाहिए नमाज के सही होने के लिए। अगर लिबास लिबास में नजासत लगी है या बदन में नजासत लगी है या जिस जगह नमाज पढ़ी जा रही वहां नजासत लगी है, इंसान की नमाज दुरुस्त ना हुई, तो पता चला कि नमाज दिन में 5 वक्त हमें यह एहसास दिलाती है कि तुम्हारी जिंदगी में पाकी सफाई और तहारत की बड़ी अहमियत है। जिंदगी में पाकी सफाई और तहारत का लिहाज रखो। अफसोस के साथ कहना पड़ता है 5 वक्त हम नमाज पढ़ने वाले मुआशरे में जायजा लेकर देखो, सबसे गंदी हमारी गलियां, सबसे गंदे हमारे मोहल्ले, जितना कचरा है सब हमारे घरों के सामने। याद रखो, हमने नमाज की इबादत से सही मानों में जो तरबियत हासिल करनी चाहिए और जो सबक हासिल करना चाहिए वह हमने हासिल नहीं किया है। जब वजू करने के लिए बैठते हो नमाज से पहले, तो दीन इस्लाम में तहारत और नजाफत की अहमियत का अंदाजा कर लो, एहसास कर लो, पाक साफ रखो और पाकी सफाई को अपनाओ। इसलिए कि इन्नल्लाह युहिब्बुत तव्वाबीन व युहिब्बुल मुततहिरीन, तौबा करने वाले बंदे अल्लाह को जैसे पसंद हैं, इसी तरह से पाक साफ रहने वाले बंदे भी अल्लाह ताला को बहुत पसंद हैं। हजरात, नमाज हमें और आपको वक्त की अहमियत का अंदाजा, वक्त की अहमियत को याद दिलाती है। नमाज हमें और आपको ये सबक पढ़ाती है कि जिंदगी में वक्त की कदर करो। जिंदगी में तरक्की वही करता है जो वक्त की कदर करता है, और जिंदगी में वही कौमें तरक्की करती हैं जो कोई भी काम वक्त की पाबंदी के साथ करती हैं। वक्त का लिहाज रखने की तालीम नमाज देती है। जो कौमें, जो अफराद वक्त की नाकदरी करते हैं, जमाना भी उन लोगों की कदर नहीं करता। जो कौमें वक्त की कदरदानी नहीं करती, वो कौमें दुनिया में कोई काबिले कदर काम नहीं कर सकती। दुनिया में तरक्की उन्हीं लोगों और उन्हीं अकवाम का मुकद्दर है जो हर काम को उसके वक्त के साथ किया करती है। नमाज के अंदर यह सबक मुजमर है, इसलिए कि रब्बुल आलमीन ने हमें यह नहीं कहा दिन में किसी भी वक्त 5 टाइम नमाज पढ़ो, ये नहीं कहा। हाँ, दिन में किसी भी वक्त खड़े हो जाओ, फजर की नीयत से 2 रकात, जोहर की नीयत से 4 रकात, असर की नीयत से 4 रकात, मगरिब की नीयत से, कभी नहीं कहा। कहा तुम्हारी फजर तभी फजर कहलाएगी जब फजर के वक्त में हो, तुम्हारी जोहर तभी जोहर कहलाएगी जब वो जोहर के वक्त में हो, तुम्हारी असर तभी असर कहलाएगी जब वो असर के वक्त में हो, तुम्हारी मगरिब तभी मगरिब कहलाएगी जब वो मगरिब के वक्त में पड़ी जाए, तुम्हारी ईशा तभी ईशा कहलाई जाएगी जब ईशा के वक्त में पड़ी जाए। इस्लाम ने हर नमाज का वक्त मुकर्रर कर दिया। कहा फजर सादिक तुलू हुई, फजर का वक्त शुरू हुआ तुलुए आफ्ताब तक, तुम्हारी फजर तभी फजर होगी जब तुलुए फजर सादिक के बाद पढ़ो। अगर कोई फजर सादिक निकलने से पहले पूरे खुशू खुजू के साथ फजर पढ़ ले, उसकी फजर अदा ना हुई, या कोई जानबूझकर गुरूब आफ्ताब के बाद फजर पढ़ता उसकी फजर अदा ना हुई, नमाज तभी नमाज कहलाएगी जब वक्त की पाबंदी के साथ पढ़ी जाए। शरीयत कहती है जवाल का वक्त हुआ, सूरज ढल गया, जोहर की नमाज का वक्त शुरू हो गया और बाकी रहता है जब तक कि हर चीज का साया उसके बराबर ना हो जाए। इस दौरान अगर पढ़ोगे तभी तुम्हारी जोहर जोहर कहलाएगी। अगर जवाल आफ्ताब से पहले 11 बजे जोहर पढ़ लो, ये जोहर नहीं कहलाएगी। यह जानबूझ पढ़ कर बगैर उज्र के 5 बजे जोहर पढ़ना चाहो, ये जोहर नहीं कहलाएगी। हर नमाज का एक वक्त शरीयत ने मुकर्रर किया, उसी वक्त में अगर नमाज पढ़ी जाए वो नमाज कहलाती है, सही कहलाती है, अल्लाह के पास शरफ़े कबूलियत से नमाजी जाती है। यहां नमाज हमें यह सबक देती है कि हर काम को उसके वक्त पे करो, वक्त टाल के कमत करो। वक्त टाल के करने वाला मुसलमान नहीं हो सकता, वक्त टाल के करने वाला मोमिन नहीं हो सकता। जिंदगी की सारी मशगूलियतें, जिंदगी की सारी मसरूफियतें, लैलो नहार के तुम्हारे काम काज, ये सब वक्त की पाबंदी के साथ होने चाहिए। और याद रखो, जो नमाजों में वक्त का पाबंद है, देखो उसकी जिंदगी के दूसरे मामलात में भी वक्त की पाबंदी होती है, और जिसको नमाजों में वक्त की पाबंदी नहीं आती वो जिंदगी के किसी दूसरे मामले में भी वक्त की पाबंदी नहीं कर सकता है। तो वक्त की कदरदानी और वक्त की कीमत जानने का सबक भी हमें नमाज पढ़ाती है। इसी तरह से हजरात, नमाज हमें पैगाम देती है, यह दर्ज देती है कि जिंदगी में वक्त के साथ साथ नज्म व जब्त की बड़ी अहमियत है।
डिसिप्लिन की बड़ी अहमियत है, सलीका मंदी की बड़ी अहमियत है। एक मोमिन की जिंदगी में नज्म और जब्त होना चाहिए, हर काम को करने का एक सलीका होना चाहिए, किसी भी काम को करने का जो कि जो उसूल होते हैं, जिसका तकाजा डिसिप्लिन करता है, उन उसूलों को अपनाने वाला ही सच्चा मोमिन कहला सकता है। नज्म और जब्त, सलीका मंदी और डिसिप्लिन ये ऐसी चीज है। आप इस सारी कायनात में गौर करो, ये सारी कायनात अगर सलामती के साथ, अमन के साथ चल रही है, इसी नज्म की पाबंदी की वजह से। अल्लाह ने सूरज के लिए, चांद के लिए, सितारों के लिए, सैयारों के लिए, कहकशाओं के लिए रब्बुल आलमीन ने एक नज्म बनाया है, एक निजाम बनाया है। और ये सारी कायनात माजी से आज तक और कियामत की सुबह तक इस नज्म की पाबंद रहेगी। एक जरा बराबर कोई सैयारा अपनी जगह से हिलेगा नहीं, अगर वो हिलेगा तो तभी जब सूरे इसराफील फूंका जाएगा। ये कायनात अगर नज्म के साथ चल रही है, इसीलिए चल रही है कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इसके लिए जो निजाम, जो नज्म, जो डिसिप्लिन बना रखा है, कायनात की एक एक मखलूक उसकी पाबंद कर रही है। इसी को सूरतुर रहमान में मीजान से ताबीर किया, वस्समा रफअहा ववज़अल मीज़ान, और कहीं अल्लाह ने इसी निजाम और डिसिप्लिन को किस्त से ताबीर किया है। और हजरात ये निजाम आप हश्र की अदालत में भी देखेंगे कि जब मलाइका के सिलसिले में अल्लाह ने यह कहा, मलाइका भी खड़े होंगे तो एक नज्म के साथ खड़े होंगे, यौम यकूमुर रूह वल मलाइकतु सफ्फा। नमाज हमें इसी डिसिप्लिन का सबक पढ़ाती है, जब हम सब बस्ता खड़े होते हैं, अल्लाहू अकबर, बड़ी बड़ी सफें, लंबी लंबी सफें, मुसलमान नमाज में ऐसे खड़े होते हैं। सहाबा के बारे में आता है, वो नमाज में इतना सीधा खड़े होते थे, इनकी सफें इतनी दुरुस्त होती थी कि अगर सफ के एक किनारे से तीर चलाया जाए, सब के एक किनारे से तीर चलाया जाए, वो किसी के कदम को छुए बगैर दूसरे किनारे तक चला जाता। इस कदर बिल्कुल एक नज्म के साथ, एक जब्त के साथ खड़े होते थे। नमाज हमें इस डिसिप्लिन का सबक पढ़ाती है। आपने वो बात सुनी होगी, बहुत मशहूर है, एक अमेरिकन क्रिश्चियन दानिश्वर, उसकी गुफ्तगू इस्लाम के मौजू पर एक दाई से हो रही थी, सामने टेलीविजन था, रमजान का महीना था, इस्लाम के सिलसिले में वो बहुत कुछ सवालात कर रहा था, बहुत कुछ पूछ रहा था, और ये दाई उस अमेरिकन क्रिश्चियन दानिश्वर को समझा रहे थे इस्लाम क्या है, इस्लाम के महासिन क्या है, इस्लाम की खूबियां क्या है। सामने एक टेलीविजन चल रहा है और सऊदी अरब का हरम का चैनल चल रहा है, रमजान का महीना है, इफ्तार का वक्त है, लोग सब तवाफ कर रहे हैं, और हरम शरीफ नमाजियों से खचाखच भरा हुआ है, हजारों की नहीं लाखों की तादाद में मताब भरा हुआ है, और ग्राउंड चारों फ्लोर हरम के भरे हुए हैं। इस दाई ने सवाल किया, इस दाई ने सवाल किया उस क्रिश्चियन दानिश्वर से, देखो ये मजमा तुम देख रहे हो, हजारों में नहीं लाखों में है मजमा, कहा कि बताओ अगर तुम्हें इस तादाद को, इस मजमुए को एक निजाम के तहत सब बस्ता खड़ा करना हो, कितना वक्त दरकार है। उसने कहा इतनी बड़ी तादाद, कहा इतनी बड़ी तादाद को अगर एक निजाम के साथ सफों में खड़ा करना हो, मेरे लिए कम से कम 2 से 3 घंटे चाहिए, 2 से 3 घंटे तो लगेंगे इन्हें एक साथ खड़ा करने के लिए, सफों में लाइन से खड़ा करने के लिए। कहा इंतजार करो, इफ्तार का वक्त हुआ, मुअज्जिन ने अजान दी, लोग इफ्तार से फारिग हुए, और इमाम हरम जैसे ही मुसल्ले पे जा खड़े हुए, ये सारे नमाजी उठे, और उसने देखा कि 1 मिनट से भी कम वक्फे में, 1 मिनट से भी कम वक्त में सारे के सारे हरम के नमाजी सफों में इस तरह खड़े हो गए, मबहूत रह गया, हैरान रह गया। और ये वाकिया शेख यहिया अल यहिया, जो सऊदी अरब की लजनतुल तारीफ बिल इस्लाम के सदर है, उन्होंने वाकिया जिक्र किया, और उन्होंने इस बात की भी सराहत की है, वो अमेरिकन दानिश्वर इतना मुतासिर हुआ, लाखों का मजमा जो मुंतशिर था, और उन्हें सब बस्ता खड़े होने के लिए, एक मरबूत निजाम में खड़े होने के लिए 1 मिनट से जायद का वक्त नहीं लगा, इतना मुतासिर हुआ कि कलिमा पढ़कर मुसलमान हो गया। नमाज हमें नज्म और जब्त सिखाती है, सलीका मंदी सिखाती है। हजरत इसी तरह से नमाज हमें मुसावात और बराबरी का दर्स देती है, मुसावात और बराबरी का सबक पढ़ाती है। याद रखो, नमाज हाकिम को महकूम से जितना करीब करती है, नमाज एक अमीर को गरीब से जितना करीब करती है, दुनिया का कोई स्टेज ऐसा नहीं।
आप नमाज ही में देख सकते हैं, एक अमीर एक गरीब के कंधे से कंधा लगाया हुआ, उसके कदम से कदम मिलाया हुआ कि शान से खड़ा होता है। दुनिया में और सारे स्टेज हैं, कहीं शादी का स्टेज है, कहीं सियासी स्टेज है, कहीं किसी प्रोग्राम का स्टेज है, वहां सामने की सीटें खास कर दी जाती हैं, ये वीआईपी लोगों के लिए है। जल्दी आने वाला भी पीछे बैठने पे मजबूर है, और वीआईपी लोग वो देर से भी आए उन्हें सामने जगह मिलती है। अल्लाह की कसम ये दुनिया का वाहिद स्टेज है, नमाज ये दुनिया का वाहिद मुकाम है, नमाज दुनिया की वो वाहिद जगह है जहां जो पहले आता है वो इमाम के पीछे जगह पाता है। बस्ती का सबसे बड़ा फकीर और गरीब अगर मस्जिद में सबसे पहले दाखिल होता है इमाम के पीछे जगह पाता है, और बस्ती का सबसे बड़ा अमीर अगर सबसे आखिरी में आता है मस्जिद में सबसे आखिरी में जगह पाता है। एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, एक ही सफ में खड़े हो गए महमूद और अयाज, न कोई बंद रहा न कोई बंद नवाज। मुसावतो बराबरी का जो दर्स जो सबक यह इबादत नमाज देती है, दुनिया में कहीं और आपको मुसावतो बराबरी के मजाहिर देखने को नहीं मिलेंगे। इसी तरह से हजरात नमाज हम सबको आप सबको इताअत अमीर का सबक पढ़ाती है। कहीं भी हमारा जो अमीर होता है, हमारा जो जिम्मेदार होता है, इमारत का आला से आला तसव्वुर हो या छोटा से छोटा अदना से अदना तसव्वुर, प्यारे नबी कहते हैं अगर चार पांच लोग भी मिलके सफर में जा रहे हैं तो एक को अमीर बना लो। अमीर की इताअत बड़ी अहमियत की हामिल है शरीयत में। नमाज सबक देती है कि अपने अमीर की इताअत किया करो, और वही नमाज यह भी सबक देती है अमीर को, तुम्हारी जिम्मेदारी बनती है कि अपने मातहतों का लिहाज रखो, तुम्हारे किसी रवैये से मातहतों को तकलीफ नहीं पहुंचना चाहिए। हाकिम को भी तालीम देती है नमाज, महकूम को भी तालीम देती है नमाज, अमीर को भी तालीम देती है नमाज, मामूर को भी तालीम देती है नमाज। आप देखिए इमाम अल्लाहु अकबर कहता है सब नमाज शुरू करते हैं, अल्लाहु अकबर कहता है सब रुकू में जाते हैं, समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहता है सब रुकू से उठते हैं, अल्लाहु अकबर कहता है सजदे में जाते हैं, उसकी एक एक आवाज पर मुसल्ली उसकी इक्तिदा करते हैं, उसकी इत्तिबा करते हैं, उसकी पैरवी करते हैं, और वही नमाज नमाज और वही शरीयत इमाम को हुक्म देती है, इमाम को तालीम देती है। तुम इमाम हो, तुम्हारी जिम्मेदारी बनती है तुम्हारे पीछे जितने मुसल्ली हैं एक एक का लिहाज रखना। कहा वक्त दिव्या जाफिहिम, तुम्हारे पीछे जितने लोग नमाज पढ़ रहे हैं उसमें जो सबसे कमजोर और सबसे बीमार शख्स है वो जितनी नमाज बर्दाश्त कर सकता उतनी नमाज पढ़ाना। लंबी लंबी नमाजें जिससे मुसल्लियों को तकलीफ हो ऐसी नमाज पढ़ाने की इजाजत नहीं। इमाम को हुक्म दिया गया वक्त बियाज़ाफिहिम, तुम्हारे पीछे सौ पहलवान खड़े होंगे सही, लेकिन तुम्हें नमाज पढ़ते पढ़ाते हुए उन पहलवानों का लिहाज नहीं, वो जो बीमार खड़ा है वो जितनी नमाज बर्दाश्त कर सकता है उस बीमार का लिहाज रख के पढ़ाओ। पता चला कि नमाज अमीर को भी मामूर को भी हाकिम को भी हुकूम को भी अपनी जिम्मेदारियों का एहसास दिलाती है। इसी तरह से हजरात नमाज का एक बहुत बड़ा पैगाम यह भी है कि नमाज मुआशरे के अफराद को एक दूसरे से करीब करती है। सच कहें तो मस्जिद आने वाले जितने लोग हैं ये हकीकत में ये कुंबे और ये खानदान के अफराद हैं जैसे। और याद रखिए कि मस्जिद आने वाला कोई शख्स कभी मोहल्ले में अजनबी नहीं रह सकता, मस्जिद आने वाला मोहल्ले में कभी अजनबी नहीं रह सकता। जो मस्जिद आता हो मस्जिद उसे मोहल्ले से जोड़ देती है, समाज से जोड़ देती है, माशरे से जोड़ देती है। जरा आप अपने ताल्लुकात का जायजा लो, जो आपके दोस्त हैं, जो आपसे मिलने जुलने वाले हैं, जिनसे आपके ताल्लुकात हैं, कितने ऐसे होंगे कि उनसे आपके ताल्लुकात का आगाज मस्जिद में हुआ था, आपसे उनके ताल्लुकात का आगाज मस्जिद में हुआ था, आप भी नमाज के लिए गए वो भी नमाज के लिए आए, पहली मुलाकात मस्जिद की थी। हमारे ताल्लुकात नमाज की देन है, हमारी दोस्ती नमाज की देन है, हमारी सोहबत नमाज की देन है, हमारी रिफाकत नमाज की देन है। नमाज हम सबको एक खानदान की मानिंद जोड़ देती है और एक दूसरे का तारुफ कराती है, और वहीं से हजरात एक दूसरे के ताल्लुक से गमखारी और गमगुसारी के जज्बात पैदा होते हैं। कब? जब हम देखते हैं कि हर नमाज में हाजिर रहने वाला एक नमाज में नजर नहीं आया, फौरन सवाल पैदा होता है क्या बात है कि आज जैद नहीं आया, क्या बात है कि बकर नहीं आया, कहीं वो बीमार तो नहीं है,
कहीं वो सफर पे तो नहीं गया है, कहीं वो किसी परेशानी में तो मुब्तला नहीं है। यही वजह है कि प्यारे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत थी, प्यारे नबी जब सलाम फेरते थे, सलाम फेरने के बाद आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क़िबला रुख होकर बैठने के बजाय आप मुड़कर मुसल्लियों की तरफ रुख करके बैठा करते थे, सबका जायजा लेते थे, सबके चेहरे पढ़ते थे और देखते थे कौन है कौन कौन नहीं है। अगर मुस्तकिल आने वाला नहीं है आप समझ जाते कि वो किसी मुश्किल में मुब्तला है, बीमार है, और वहीं से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उसकी इयादत के लिए तशरीफ ले जाते। इस तरह हजरत नमाज माशरे के अफराद को बाहम एक दूसरे से करीब करती है, जोड़ती है और एक दूसरे के तारुफ का जरिया बनती है और एक दूसरे के ताउन और एक दूसरे की मदद का जरिया बनती है। इसी तरह से हजरत नमाज का एक बहुत बड़ा पैगाम यह भी है कि नमाज हमारी सेहत और तंदुरुस्ती में बड़ा बुनियादी किरदार अदा करती है। इंसान की सेहत और तंदुरुस्ती बहुत बड़ी नेमत है। सेहत और तंदुरुस्ती के बका में, सेहत और तंदुरुस्ती की हिफाजत में, सेहत और तंदुरुस्ती की तरक्की में नमाज का बड़ा बुनियादी किरदार है। इसी के जैसे बताया गया, नमाज से पहले हम पाकी सफाई का एहतमाम करते हैं, गंदगी जहां होती है वहां बीमारियां होती हैं, नजासतें जहां होती हैं वहां अमराज होते हैं। नमाजी दिन में कम से कम 5 वक्त वजू करता है, मैल कुचैल से दूर, गंदगी से दूर, नजासतों से दूर, इस तरह खुद अमराज से दूर होता है। और सबसे बड़ी बात यह है कि इंसान जब भी बीमार होता है, इंसान के मर्ज में, इंसान की बीमारी में उसकी रूह का बड़ा अमल दखल होता है। उसकी रूह जितनी बीमार होती है तो बीमार रूह जिस्म को भी बीमार बनाती है, उसका दिल अगर बीमार होता है तो सेहतमंद जिस्म को भी वह दिल बीमार बनाता है। और नमाज दिन में 5 वक्त इंसान की रूह का तज़किया करती है, नमाज दिन में 5 वक्त इंसान की रूह की तरबियत करती है, नमाज दिन में 5 वक्त इंसान के नफ्स का तज़किया करती है, नमाज दिन में 5 वक्त इंसान के दिल को मजबूत करती है। जब दिल मजबूत होता है, रूह मजबूत होती है, नफ्स पाक होता है, यह नफ्स की पाकी बीमार जिस्म को भी सेहतमंद कर देती है, यह अंदरूनी रूह की पाकीजगी बीमार जिस्म को भी तवाना और ताकतवर कर देती है। हमारी और आपकी तंदुरुस्ती में यकीनन नमाज का भी बड़ा बुनियादी किरदार है। कहना यह है मोहतरम भाइयों कि नमाज एक कसीर उल मकासिद इबादत है, मुतनव्वे उल मकासिद इबादत है। हम अगर नमाज के पाबंद हैं, हमें इस हैसियत से जायजा लेना चाहिए हमारी नमाज से हमारी जिंदगी में यह सब असबाक, यह सब दर्स हमें हासिल हो रहे हैं कि नहीं। हमें यह कोशिश करनी चाहिए कि हमारी नमाज जहां अल्लाह की इबादत है, उसकी वहदानियत का मजहर है, उसके सामने हम अपनी परेशानी को झुकाकर अपनी बंदगी का इकरार और एतराफ करते हैं, तो वहीं नमाज से हासिल होने वाले ये बहुत सारे तरबियती पहलू भी हमारे मद्देनजर होने चाहिए और अपनी नमाज में इन तमाम पहलुओं को पैदा करने की कोशिश करनी चाहिए। दुआ है रब्बुल आलमीन से अल्लाह ताला कहने वाले को, सुनने वालों को खुशू के साथ, इत्मीनान कल्ब के साथ, दिल की हाजिरी के साथ हर नमाज को अदा करने की तौफीक अदा फरमाए। रब्बुल आलमीन नमाज से जो भी छोटे बड़े दसियों असबाक एक मोमिन को हासिल करने चाहिए, रब्बुल आलमीन हमारी और आपकी अमली जिंदगी में वो सारे असबाक पैदा फरमाए। आमीन। हजरात हसर मामूल में ऐलान पर अपनी गुफ्तगु खत्म करता हूँ। डायलिसिस के मरीजों को आप तआवुन देते हैं, अल्लाह का शुक्र है, पहले गालिबन 160 मरीज थे, अब 190 तेदा हो गई है उन मरीजों की जिन्हें चारमीनार ट्रस्ट बोर्ड से ताउन दिया जाता है, जिसका कुल खर्च माहाना 1,70,000 से मुतजावज है और 1,70,000 की खतीर रकम आप जैसे मुखय्यर अहबाब के ताउन से ही दी जाती है। हम आपसे गुजारिश करते हैं कि डायलिसिस के इन मरीजों के लिए आज के जुमा में ज्यादा से ज्यादा ताउन करते हुए जाए। अल्लाह ताला आपके सदकात व खैरात को कबूल फरमाए। आमीन। बारक अल्लाह लना व लकुम फिल कुरान अल अज़ीम ونفعنا وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم إنه تعالى جواد كريم ملك بر رؤوف رحيم رب حليم।